और बताइए, सब ठीक है? जी। तू भी लेना। नहीं नहीं भाभी, आप लोग खाओ। लो जीजा जी, शादी में जरूर आना है, इस बार बहाना कोई नहीं चलेगा। चल सोनिया, हम निकल गए, फिर मिलते शादी में। अरे मम्मी से तो मिलके जाइए आप। नमस्ते आंटी जी। आंटी जी, अब आपकी तबीयत कैसी है? ठीक है। और नाश्ता पानी कर लिया? जी आंटी। चलिए हम चलते हैं, आप शादी में जरूर आना। नमस्ते जी। चल गुड़िया, चलते हैं हम। ठीक है भाई साहब, शादी में जरूर आना। जी जरूर।